आपको पता है कि बाघ, शेर, चीता, तेंदुआ इत्यादि जानवर शिकार को मारने के लिए उनका गला इसीलिए पकड़ते हैं क्योंकि उनके सामने के दो बड़े दांत होते हैं, उनसे शिकार की सांस की नली कट जाती है और शिकार कुछ ही देर में मर जाता है। फैक्ट नंबर 2, सफेद रंग का बाघ पैदा होने के चांस 10,000 में से किसी एक के होते हैं। ये ज्यादातर भारत में पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 3, मच्छर कभी भी अपने मुंह से आवाज नहीं निकालते। जब वह उड़ते हैं तो उनके पंख आपस में बहुत तेजी से टकराते हैं, वही आवाज हमें कानों में सुनाई देती है। फैक्ट नंबर 4, चावल की फसल का जश्न मनाने के लिए उत्तरी जापान के कलाकार बचे हुए चावल के भूसे से जानवरों की विशाल मूर्तियां बनाते हैं। फैक्ट नंबर 5, दोस्तों ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो असल में ये कोई चिड़िया नहीं है बल्कि यूनल मैग्नोलिया नाम के पेड़ का फूल है जो कि चिड़िया की तरह दिखाई देता है।